आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज नेशनल टेलीविजन चैनल। कश्मीरी कल्चर की बात करें, समावार, कांगड़ी, इंक्रीजिंग एक्सपोनेंशियली एजुकेशन सिस्टम इन कश्मीर। लाइफ में बेस्ट बॉल्स ये पहले ऑनेस्ट, वेरी इंपॉर्टेंट टू चैनलाइज अ पीपल। Yes, it is indeed. हमारे इस प्रोग्राम का जो मुद्दा है वो एजुकेशन है, स्पोर्ट्स है और कल्चर है। कौन सी ऐसी बात शेयर की आफ्टर 9 months गैप? हग शेयर किया। I want to be a good doctor. इस गेम में सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट डिसिप्लिन है। रात दो आज हम नए फ्रेंड्स बनाएंगे। बनना चाहते हो लाइफ? मैं चाह रहा हूँ कि मैं IAS क्वालिफाई करूँ। We should promote the language. इरफान फाजिल और साहिल भट्ट को इजाजत दीजिए इस अपने पन के साथ कि देखते रहें गुलिस्तान न्यूज चैनल। खुदा हाफिज। वेलकम, सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं गुलिस्तान न्यूज नेशनल टेलीविजन चैनल। इरफान फाजिल लेकर प्रोग्राम स्कूल किड्स का एक और खूबसूरत शुमारा। स्कूल किड्स के साथ साथ ये खूबसूरत माहौल और उसी माहौल को लेकर गुलिस्तान न्यूज का कैमरा फोकस हो चुका है। रियासत जम्मू कश्मीर में जितने भी स्कूल्स है, अगर वादी कश्मीर को लेकर बात करें, चाहे वो गवर्नमेंट है या फिर प्राइवेट है, हमारा कैमरा फोकस रहा। हमने बात की स्टूडेंट्स को लेकर, साथ ही साथ एजुकेशन के मामला, थीम्स ओरिएंटेड और साथ साथ बहुत सारी एक्टिविटीज़। आज का हमारा जो प्रोग्राम है कुछ रंगीन और कुछ मज़ेदार होने जा रहा है, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे बच्चे हैं जो काफ़ी अच्छी एक्टिविटीज़ के साथ प्रिपेयर्ड है। बात करेंगे एजुकेशन सेक्टर को लेकर, बात करेंगे कश्मीरी कल्चर को लेकर, इन सारी चीज़ों के साथ आजकल के बच्चों का विजन कितना स्ट्रांग है। देखते रहे प्रोग्राम स्कूल किड्स। मेरे साथ है कैमरा पर्सन समीर वानी और आपके साथ हाजिर खिदमत इरफान फाजिल। Any free time or holiday, you have to work more for others than yourself.
You have to take care of everyone and everything. You have to perform all sorts of jobs with full sincerity, love, interest, compassion. There will be no holiday. And in case of festivals, you have to work more than holidays. May Allah subhanahu wa ta'ala gives the guidance of serving our mothers through their blessings. Guys, you know what? Coming to the reality, what we do in our childhood, our parents give us love, affection, care. And in return, when we grow bigger, what we do? We argue with them. We misbehave with them. Why? They are in need of that same love, what they give us in the childhood. Talking about a father's side, a father is the person who holds our hand and teaches us how to walk. And in turn, when he grows old, we say, oh, let him take a support of a stick. Why can't we hold the hand of our father? Why can't we be his support? Guys, our main problem is we argue with our parents. We shouldn't argue because we don't actually realize that how much our parents and especially our mother loves us. Taking a mother's side, for example, so suppose if we are out and it's raining hardly and we are not having any sort of umbrella with us and we return home and we get cough and cold. Do you know what our father says? Oh, couldn't you carry an umbrella? What our brother says? Oh, she was busy. Now see your condition. Do you know what our mother says? How much our mother has a soft corner of us? She says, oh, couldn't the rain stop for a moment until my child gets back to home? This is the soft corner of our mother. मुझे वो शायर याद आता है फैशन का भूत सर पे जब इस तरह चढ़ा हो फैशन का भूत सर पर जब इस तरह चढ़ा हो कश्मीर पे कैसे नाजिल ना हर भला हो लड़के बन गए हैं परियां फिर लड़कियों का क्या हो लड़के बन गए हैं परियां फिर लड़कियों का क्या हो ऐ काश आज हम में कुछ शर्म हो हया हो
Changing lifestyle means to change your way of living that can be from old way to new way, which in other words is called modernization. But it would not be so much to forget our culture. These changes should be adopted by individuals but for our benefit. As far as the change in lifestyle of Kashmir are concerned, Kashmir has got various changes. Some are good and some are bad. For example, development of media, infrastructure and also awareness among people are good change. These are because of education, but some are bad change, due to which we are getting far from our culture and closer to westernization. That is using English language, but we are forgetting our culture, that is Kashmiri language. If we talk about ancient Kashmir, the life was very simple and all the things were not easily available. We the Kashmiris were known for our traditional clothing, that is faran, fire pot called kangri was kept inside it. But nowadays it is mostly seen in far-flung areas of J&K. In cities, the tradition of faran and kangri has been replaced by jackets and room heaters. The way of eating food, the dress we wear, the language we speak is all different and unique. But slowly our uniqueness is getting out of our hands due to fashion and new trends from the West. This slowly but deeply affects the lifestyle of Kashmir. So friends, at last I want to conclude my speech by saying this, that if you love our Kashmir and its culture, then accept change, that is westernization. In that way, that will not vanish our culture. Thank you and have a nice day. खूब लिखा है किसी ने, बख्श देता है खुदा उनको जिनकी किस्मत खराब होती है, वो हरगिज नहीं बख्शे जाते जिनकी नीयत खराब होती है। न मेरा एक होगा न तेरा लाख होगा, न तारीफ तेरी होगी न मजाक मेरा होगा। गुरूर न कर शाय शरीर का, मेरा भी खाक होगा तेरा भी खाक होगा। जिंदगी भर ब्रांडेड ब्रांडेड करने वालों याद रखना, कफन का कोई ब्रांड नहीं होता। कोई रो कर दिल बहलाता है और कोई हंस के दर छुपाता है। क्या करामात है कुदरत का, जिंदा इंसान पानी में डूब जाता है और मुर्दा तैर कर दिखाता है। मौत को देखा तो नहीं पर शायद तो बहुत खूबसूरत होगी। कम वक्त जो भी उससे मिलता है जीना छोड़ देता है। जबकि एक तथा देख लोगों के ज़माने में जिंदू को गिराने में और मुर्दू को उठाने में, जिंदगी में ना जाने कौन सी बात आखिरी होगी, न जाने कौन सी रात आखिरी होगी। मिलते जुलते बातें करते रहो यारों, एक दूसरे से ना जाने कौन सी मुलाकात आखिरी होगी। थैंक यू, हैव अ नाइस डे। Bismillah, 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 in the name.
What's your name? My name is Moisa Mikey Bakra. What do you want to do in life? मेरा गोल अभी सेट नहीं हुआ है क्योंकि साइकोलॉजी से जिन लोगों का गोल नहीं होता है वो ज़्यादा सक्सेसफुल प्रूव होते हैं Alright, so any sort of inspiration in your life? Yeah, it's my papa. उन्हें अपनी लाइफ में बहुत मेहनत करी है और आज जो भी है शायद उसी मेहनत की वजह से आपके पापा का नाम आप रोशन करेंगे इंशाल्लाह Your good name? My name is Ayman. Ayman, क्या बनना चाहते हो लाइफ I want to become scientist. Scientist? Or who inspire you? Actually, no one inspires me, but if it is about hard work and success, it's my father and what my mother both. About your school, like about your teachers, about your environment? Yeah, of course. We can't be anything without the help of our teachers and they support us all the time. Thank you very much. What's your name? Ashra Yunus. Ashra, overall, we have seen assembly se lekar till now. We have a lot of activities around. School aana roz pasand hai? Yeah, of course. Why? यहाँ पे बहुत कुछ सीखने को मिलता है सिर्फ सीखने को ही नहीं यहाँ पे फ्रेंड्स भी हैं एंड टीचर्स को मैं बहुत मिस करती हूँ जब घर जाते हैं तो इसलिए कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जो स्कूल जाना पसंद नहीं करते उनके बारे में मैं कुछ नहीं कहना चाहती क्योंकि चिल्ड्रन ऑलवेज मतलब उनका मेंटालिटी कैसी हो उस पर बच्चे हैं तो ऑब्वियसली कह सकते हैं कि स्कूल चले हम Yeah, school chale hum. Good. What's your name? My name is Binish. Binish, aapki friends aapke saath hai. So overall, aaj jo aapne program yahan pe kiya, how are you feeling? Like, acha laga aapke? Bahut acha laga because we did so many activities. We recently performed a skit as well. I'm feeling so happy. You want to become an actress? No. What do you want to become? I want to become a doctor, cardiologist. कार्डियोलॉजिस्ट ओवरऑल देखे तो फाइनली डॉक्टर्स लड़कियां ज़्यादा क्यों बनना चाहती हैं और भी प्रोफेशन और भी डिग्रियां हैं और भी स्ट्रीम्स हैं एक्चुअली माय फादर ही सपोर्ट्स मी फॉर दिस प्रोफेशन एंड आई माय सेल्फ वांट टू गो फॉर दिस थैंक यू सो मच व्हाट्स योर नेम माय नेम इज शाकिरा आप हंसते हो या दिन में कितनी बारी हाँ पूरे दिन भर एक ने कहा कि जाते जाते बिग स्माइल ऑन योर फेसेस लाइक क्या क्या हो लगता है आपको कि अगर हम ज़्यादा हंसेंगे खुश रहेंगे चेहरे पर मुस्कुराहट रखेंगे इससे दूसरे को हेल्प मिलती है Yeah, it makes others feel smiling face also. तो आप अपने क्लासरूम में ज़्यादा हँसती हैं? Yeah. गब्बर सिंह वाली स्माइल? हाँ हाँ हाँ. क्या बनना चाहते हो लाइफ में? I have not decided yet. मैं पापा से ज़रूर इसके बारे में मशवरा लूँगी. We should always, you know, we should consider parents. It's very mandatory and important. Some students ignore parents. उसके बारे में क्या करना चाहते हो? So I would like to tell about my mama. She's the best mother in this world. And there's a popular saying that mo chakir mo jiasan. This is absolutely true. Mothers being emotionally weak are able to express themselves easily, while as fathers are considered as strict and less emotional. But that doesn't mean they don't love us, they don't care for us. They do care, but they don't show it because they are strict. Finally, a question, one question. Like we have a school kids on Gulistan News. You watch and what's your comment? Sorry, but I stay away from television. आपसे जानना चाहूँगा कि टीवी पर इस तरह के जब प्रोग्राम्स आते हैं स्कूल किड्स को लेकर बच्चों की इंट्रैक्शन होती है तो क्या कहना चाहेंगे इससे कितने फायदे हैं? It really inspires me. You're doing a very good job. Like you go in schools and you ask different questions to different streams, and I'm really proud of this work. It's a very good work that you go and वो बोलते हैं डर निकालते हो आप लोग बच्चों का. That's a good thing. लड़कियों को पढ़ाना इंपॉर्टेंट हो चुका है और आज भी जब हम देखते हैं कि लड़कियों को नहीं पढ़ाया जाता है सो हाउ यू पर्सनली फील इट्स Indecent, a sort of indecent thing that we still don't educate a girl child. It's not a good thing. We have to educate girl child because I think right now girls are the best. Then very much. What's your name? Ansa Aslam. Ansa, अभी आपने बहुत सारी बातें यहाँ पे जान ली. मैं आपसे जानना चाहूँगा. What's your favorite hobby? I love to sleep. I'm sleepaholic. Sleepaholic. All right. तो ये जो आपका hobby है, आपके घरवाले इससे खुश हैं? No, not at all. What about yours? Like your friends in classroom? They are also not happy with this. सोने की नानी बोलते हैं आपको सोने की महारानी अपने स्कूल के बारे में जल्दी से बताओ how much you love your school. जब आप स्कूल से जाओगे क्लास 10th क्वालिफाई करके तो क्या यादें लेकर जाओगे I'll miss the school. I love the school to the moon and back. क्योंकि स्कूल से हमें बहुत सारी यादें जुड़ी हैं अपना बचपन यहाँ गुजारा है इट्स रियली हम बहुत प्यार करते हैं स्कूल से What's your good name? My name is Aisha Hamid. आपका नाम किसने रखा है My father. आयशा का क्या मतलब होता है Aisha, she was the wife of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. It was a great, really. She was a model. She's recently a model for all of us. So that's why my father named me as Aisha. That means you're more pious.
Yeah, I guess 50-50%. 50-50%. You love your school. Yeah. So tell me something about your fun activities, especially when you are in the school, when you are in the lunch time. So what sort of activities you did with your school? Actually, we are the most creative class in the school. It's labeled by our principal. We love him. He's the most generous, most kind. And our teachers, we love them. Fun time, actually, full school. We can't, you know, when we'll be out of the school in 11th, we can't. We really miss our school. School is really fun. Kitni change aayi hai education system ko lekar. Do you think that now the girls are connected with books and they really want to do a lot of education, bahut sari cheeze, women's empowerment is good? Yeah, like really, there's equality between boys and girls now. There's not like that boys are superior and girls are inferior. Everything is now quite good. Just space pe girls hai, space pe boys bhi hain. So now it's good. So most of the parents are watching you, like bahut sare jagah is waqt ye program telecast ho raha hai. What will be your message for those parents? Jo log abhi bhi samajhte hain, ladki jo hai wo ghar ke liye hai. No doubt, ladki घर के लिए है, that's fine. But जहाँ पढ़ाई लिखाई का ताल्लुक है या उसको समाज में आगे नहीं बढ़ाना है, उसको एक दायरे में रखना है, उनके लिए आप क्या कहना चाहोगे? जो लड़कियाँ खुद पढ़ना चाहती है, कुछ करना चाहती है, मगर पेरेंट्स की तरफ से रुका हुआ है. No, it should be removed from the society. It's a myth. We can consider it as a myth. Girls are similar to boys. They should get the right. They should get the education as compared to boys. If boys are getting the education, girls should also get the same education. Girls are similar than boys, so there's no difference between. Do you think that जब वो पढ़ी लिखी होंगी तो सोसाइटी में एक अलग सा चेंज होगा, समाज भी सुधरेगा? Yeah, really. Yeah, there will be a change that if boys are there, girls will also be there, and there will be change. That's not only that girls will remain at home, they are just confined to a small room and all that. It's not nothing that, like that. Girls are compared to boys. Girls की thinking तो हमने जान लिया. Boys का interaction round है. आपका नाम? मोहम्मद यहिया. क्या बनना चाहते हो life में? Doctor. कहते हैं लड़कियां ज़्यादा पढ़ती हैं और लड़कियां आजकल ज़्यादा आराम कमा रही हैं. क्या boys मेहनत नहीं करते? Yeah, हम करते हैं. अब यार हमारी क्लास में 5-6 बच्चे जिनकी एम डॉक्टर है और वो बहुत मेहनत कर रहे हैं उसके लिए. आप क्या बनना चाहोगे? मैं तो डॉक्टर ही बनना चाहूँगा. बनना चाहेंगे? किसी ने आपको इंस्पायर किया या खुद की चाहत है? आई एम एक्चुअली इंस्पायर्ड. ऑलराइट, किसने इंस्पायर किया? एक्चुअली माय पेरेंट्स टोल्ड मी अबाउट अ पर्सन हु इज अ डॉक्टर, बट दैट इज अ सीक्रेट. कश्मीर के बच्चे पढ़ना लिखना चाहते हैं? बिल्कुल. देखिए, हर कोई चाहता है कि उसका एक नाम हो जिंदगी में. Everyone has an aim and he should work on it. देखिए, हर कोई चाहता है, उसके माँ बाप चाहते हैं कि जो इन्वेस्ट करते हैं उस पर पैसा, कि वो मतलब किसी चीज़ पे मतलब कुछ वो करे ज़िंदगी में. तो यही है कि आपके जेब में पेन है, पेन की ताकत मैं आपसे जानना चाहूँगा. बहुत है. देखिए, हर कोई एक शायर है, वो किससे लिखता है? वो बोलता नहीं है, वो लिखता है. कुछ भी ऐसा हो वो आप लिख सकते हो, बोल नहीं सकते हो आप डायरेक्टली, हर वक्त आप बोल नहीं सकते हो, आपको लिखना पड़ता है कभी कभार. मानना चाहिए, यानी ये आपका मानना है कि कलम की ताकत सबसे बड़ी ताकत है. ओवरऑल जो बच्चे पढ़ाई नहीं करते हैं, स्टडीज़ पर कॉन्सेंट्रेट नहीं करते हैं, स्कूल नहीं जाते हैं, उनके लिए क्या कहना? देखिए, मैं तो यही कहूँगा कि वो एजुकेशन जो है ना, एक मॉडिफिकेशन बिहेवियर है. कहते हैं कि जो बंदा जो है एजुकेटेड नहीं है, वो एक ही इज़ लाइक अ एनिमल, ही इज़ नथिंग मोर देन दैट. एनिमल ने कहा कि वो एक जानवर के बराबर है. आपका नाम? मेरा नाम मुताइब. मुताइब, क्या बनना चाहते हो लाइफ में? मैं इंजीनियर. स्कूल के बारे में कुछ बोलो, आपके स्कूल में क्या अच्छी क्वालिटी आपको लगी जो आपको ज़्यादा इंस्पायर कर? स्कूल में, हमारे स्कूल में तो बहुत सारी एक्टिविटीज़ है. हमारा स्कूल मतलब बहुत अच्छा है. लंच टाइम जब होता है तो क्या फ़न एक्टिविटी होती है? फ़न टाइम क्या होता है लंच टाइम में? तो पहले हम जाते हैं तो सीधे खाना खाते हैं, फिर उसके बाद थोड़े दोस्तों के साथ भी खेलते हैं, क्योंकि क्लास में टाइम नहीं मिलता है हर एक दोस्त के पास जाए उसके साथ मिले. जंक फूड के आजकल काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स एडिक्टेड हो गए हैं ना, तो आप जंक फूड पसंद करते हैं या घर का खाना? ज़्यादा मैं जंक फूड ये पसंद नहीं करता हूँ, ज़्यादा मैं प्रेफर घर का ही खाना करता हूँ. आपके स्कूल में भी काफ़ी बच्चे हैं जो चिप्स कोल्ड ड्रिंक्स के साथ कनेक्टेड है, तो आप घर का खाना लाते हैं? हाँ, मैं घर का खाना लाता हूँ. फैंटास्टिक. क्या बनना चाहते हो लाइफ में? डॉक्टर. डॉक्टर बनना चाहते हैं. आपका नाम? अबरार शफी. अबरार शफी, आप बचपन से स्कूल में पढ़ रहे हो? नो सर, आई हैव एडमिशन इन UKG. ऑलराइट, तो UKG से आप अभी तक है, तो अभी आपको क्या लग रहा है कि स्टूडेंट के लिए एजुकेशन के साथ साथ स्कूल आना, टीचर्स की रिस्पेक्ट करना कितना इम्पोर्टेंट? यस सर, दैट इज द मेन वैल्यू ऑफ द स्टूडेंट. ही शुड रिस्पेक्ट टीचर्स एंड एज वेल एज द ही शुड कीप द मेन एजुकेशन वैल्यू इन माइंड एंड अकॉर्डिंग टू दैट ही शुड एक्ट इन स्कूल. लाइक टीचर्स हैव अ मेन रोल. आफ्टर द पेरेंट्स द टीचर्स आर रिस्पॉन्सिबल ऑफ द चाइल्ड एंड द चाइल्ड शुड अंडरस्टैंड दैट पेरेंट्स आफ्टर पेरेंट्स द टीचर्स आर रिस्पॉन्सिबल. टीचर इज अ बिल्डर ऑफ नेशन. उस्तादों की इज्जत करते हैं आप और करनी चाहिए.
यस बहुत ज़्यादा करनी चाहिए, टीचर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट। हमने पेरेंट्स के बाद जो होता है वो टीचर का ही दर्जा होता है आपके पास, तो हमें टीचर की बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ओवरऑल जानना चाहूँगा, प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं, माँ बाप बच्चे पर खूब खर्चा करते हैं, उसे पढ़ाने की कोशिश करते हैं ताकि वो काबिल बने, कुछ ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो माँ बाप के खर्चों को लेकर ना नाजायज़ फ़ायदा भी उठाते हैं, तो प्लीज़ उनके लिए आप क्या कहना चाहेंगे? मतलब जो आपके पेरेंट्स कमाते हैं वो अपने खून पसीने की कमाई से, वो उनके खून पसीने की कमाई है, तो उनकी कमाई आप हल हल में डालें, वो पढ़े लिखे अच्छे से ताकि उनको भी कुछ आगे जाके आप उनकी हेल्प कर सके, तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट, बहुत ज़्यादा वैल्यू करनी चाहिए अपने माँ बाप। अभी कुछ सोचा नहीं है इससे पहले, प्लानिंग तो है अभी कुछ नहीं, अभी कुछ एम नहीं रखा है। आपका नाम? जोहा। जोहा, आपने थांगता ज्वाइन क्यों किया? बचपन से ही मार्शल आर्ट्स का शौक था, तो एक बार स्कूल में मौका मिला ये करने का, इसलिए मैंने ज्वाइन किया। आपको लगता है कि लड़कियों को सेल्फ डिफेंस के लिए थांगता सीखना चाहिए? हाँ ज़रूर, ये बहुत ज़रूरी है कि लड़कियों को सेल्फ डिफेंस के लिए थांगता ज़रूरी सीखना चाहिए, या कोई भी बाकी मार्शल आर्ट सीखना चाहे। फैंटास्टिक, आपसे जानना चाहूँगा, यू आर वेरी एग्रेसिव, हु इज योर यू नो एटलीस्ट स्किल ट्रेनर जिसने सिखाया, गाइड आपके? सर, इट्स आवर कोच मिस्टर एजाज, ही इज़ आवर हेड इन दिस गेम, एंड वी आर वेरी पैशनेट अबाउट दिस गेम बिकॉज ऑफ हिम, बिकॉज ही हैज अराइजन दैट पैशन इन अस, एंड वी आर रियली लकी दैट वी हैव दैट टीचर। इन स्कूल लाइक यू हैव लॉट ऑफ एक्टिविटीज अराउंड, व्हाई यू चूज ओनली थांगता मार्शल आर्ट? सर, थांगता इज अ गेम इन विच आवर स्टेमिना ग्रोज, वी बिकेम सेल्फ कॉन्फिडेंट इन इट, एंड दैट्स द बेस्ट रीजन वी हैव टू प्ले दिस गेम, एंड ऑब्वियसली इट्स ऑल अबाउट आवर एनवायरनमेंट टुडे, गर्ल्स नीड सेल्फ डिफेंस। फैंटास्टिक, व्हाट्स योर नेम? इर्तिका। इर्तिका, अभी आप थोड़ा सा टेक्निक्स हमें बता रहे थे, फटाफट इसके रूल्स के बारे में हम जानना चाहेंगे। यस सर, सबसे पहले दोनों अपोनेंट्स एंड आ जाते हैं सामने, एंड सामने रेफरी होता है, वो जो जैसे जैसे बोलता है, लाइक पहले पाइथालो होता है, उठाना होता है चब्बी वगैरह, और उसके बाद वो फ्रैप करता है, तो हमें बिल्कुल अटेंटिव रहना होता है, और हॉरो करके ही वो हमें ये हमें स्टार्ट कर देना होता है। लड़कियों में अब ये गेम जो है वो धीरे धीरे आगे बढ़ रही है, मैं जानना चाहूँगा कि कितनी अभी भी कमियाँ हैं, डेवलप करने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत? यस सर, बहुत सारा, मतलब बहुत ज़्यादा कमियाँ हैं, लाइक हमें क्लब्स में अच्छा मैटिंग्स होना चाहिए सो दैट हम रोज़ रोज़ प्रैक्टिस कर सके, एंड स्कूल में हमें बहुत ज़्यादा स्कूल में सपोर्ट किया, दैट्स वाई हम आज इस पे है, हमने बहुत सारे नेशनल्स खेले जस्ट बिकॉज ऑफ आर स्कूल एंड आर कोच एजाज सर। थैंक यू वेरी मच। फटाफट जानना चाहूँगा, आपकी फ्रेंड्स आपके साथ है, अभी आप कुछ दिखा रहे थे हमें, मैं जानना चाहूँगा कि आजकल की लड़कियाँ ज़्यादा बुकवॉर्म है, तो स्पोर्ट्स को लेकर आप क्यों कनेक्टेड? अगर हम सिर्फ पढ़ाई करेंगे तो जो हमारी एक्सरसाइज डेली एक्सरसाइज होती है वो हमें ज़रूरी होती है इसलिए, और जो हमारी सेल्फ डिफेंस है, जो लड़कियाँ आजकल है वो वीक नहीं है बॉयज से, कम नहीं है, हमें बोलना है कि जो लड़कियाँ हैं वो किसी से कम नहीं है, इसलिए हम सेल्फ डिफेंस सीखते हैं ताकि हम जो हमारा जो स्टेटस है वो ऊपर हो जाए, गर्ल्स का स्टेटस ऊपर रहे, इसीलिए हम जाते हैं। जानना चाहूँगा क्या बनना चाहते हो लाइफ में? I want to be IAS officer. IAS officer, साथ में स्पोर्ट्स थांगता मार्शल आर्ट, तो IAS officer के साथ साथ और भी रोप जड़ाओगे जब कल ब्लैक बेल्ट होंगे या और कुछ होगा? जी बिल्कुल। किसने इंस्पायर किया गेम के लिए? एक्चुअली ये मेरी मदर का ड्रीम था कि मैं मार्शल आर्ट खेलूँ, मैं एथलीट बनूँ, तो एक बार मौका है तो मैं आगे गई, एंड आई हैव प्लेड वेरी मेनी नेशनल्स। फैंटास्टिक। बाहर जाके कोई डिफरेंट एक्सपोजर मिला या कुछ अलग सीखा? अलग एक्सपीरियंस हमने किया, यहाँ जो कल्चर है वो वहाँ का अलग, तो हम डिफरेंट डिफरेंट एक्सपीरियंस करते हैं। आपका नाम? तहरीस। तहरीस, मैं जानना चाहूँगा अभी आपकी जो ग्रेडिंग है वह ब्लू है, कितने बेल्ट्स होते हैं इसमें और लास्ट ग्रेडिंग कौन सी? लास्ट ग्रेडिंग ब्लैक होती है, और इसके बाद हम लोगों को पहले व्हाइट, फिर ग्रीन, फिर ब्लू, फिर लो, फिर ब्राउन, और उसके बाद रेड होता है, रेड के भी चार ग्रेड्स होते हैं, उसके बाद हमें ब्लैक मिलता है, और ब्लैक में भी हमें चार ग्रेड्स मिलते हैं। स्कूल को लेकर बात करें तो कितना एक एनवायरनमेंट चेंज हो चुका है करिकुलर एक्टिविटीज़ के साथ स्पोर्ट्स को लेकर? स्पोर्ट्स को लेके हमारी गेम को लेके हमारा स्कूल बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल हो रहा है कि हमारी टीचर्स है, मीन्स यहाँ पे भी हमें कोच वगैरह कोचिंग वगैरह देते हैं, हमें सीरत मैम है यहाँ पे, वो भी हमें सिखाती है, और बेस्ट है हमारे एजाज सर जिन्होंने हमें बहुत ज़्यादा सिखाया था उनके बारे। थैंक यू वेरी मच।
ना कहीं एजुकेशन की बात और कहीं ना कहीं जी हाँ एक अच्छी शरारत, बच्चों के साथ साथ अगर हम बात करें तो स्कूल किड्स का नाम आ ही जाता है। आज के स्कूल किड्स को लेकर आपने देखी कुछ अच्छी एक्टिविटीज जिसमें बच्चों ने अपने आप को प्रेजेंट किया इन फ्रंट ऑफ एवरीवन, और साथ साथ गुलिस्तान न्यूज़ के साथ ये प्रोग्राम जुड़ा। हमें उम्मीद है कि आप लोगों ने पसंद किया। आज के साथ साथ यानी इस प्रोग्राम के साथ साथ मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि बच्चे जो है वो कौम का मुस्तकबिल है, और बच्चों को आजकल पढ़ाई लिखाई के साथ साथ क्यूरिकुलर एक्टिविटीज़ में भी हिस्सा लेना बहुत मज़ा आता है। फिलहाल दिस वॉज ऑल अबाउट टुडे। आई होप नेक्स्ट टाइम आप इसी तरह मेरे प्रोग्राम को एंजॉय करेंगे और साथ ही साथ एंजॉय करेंगे गुलिस्तान न्यूज़। अपना ख्याल रखें। मेरे साथ है कैमरा पर्सन समीर वानी। खुदा हाफिज़।